नमस्कार ओडिशा टॉप बुलेटिन को स्वागत। प्रतिदिन अपडेट खबर जानिबा पई आम चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करंतु। सकाळु आज दिनर अपडेट खबर देखिबा पई ए वीडियोटी को पूरा देखंतु। ए वर्ष ओडिशा रे जन्मदिन पाळिबे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। एथिपई सेप्टेम्बर 17 तारिख रे प्रधानमंत्री ओडिशा आसीबे। ए नै प्रधानमंत्री को कार्यालय पक्षरु गस्त सूची जारी करा जायछि। गस्त सूची अनुसार 17 तारिख दिन 11:35 मोदी वायुसेनार स्वतंत्र विमान रे आसी भुवनेश्वर विमान बंदर रे पहुंचबे। सेठारु सीधा सड़क जिबे जनता मैदान। दिन 12 गोटाई मध्य विभिन्न प्रकल्पर शिलान्यास करिवे। देशर विभिन्न स्थान में हेबाकु थिबा प्रकल्प पई जनता मैदान रो वर्चुअल माध्यम रे शिलान्यास करिवे मोदी। एथिसह सुभद्रा योजना रे आवेदन करितबा हिताधिकारी मानकु सेही दिन प्रथम किस्ती टंका प्रदान कराजिबो। 17 तारिख रे प्रधानमंत्री को जन्मदिन थिबारु से दिन सुभद्रा हिताधिकारी को अकाउंट को टंका दिया जिवो बोली पूर्वरु मुख्यमंत्री मोहन माझी घोषणा करथिले। राज्य रे सरकार परिवर्तन हेबार 3 मास बितिथिबा बेले आज बीजेपी को तेरछा बाण मारिछंती बीजेडी सुप्रीमो नवीन पटनायक। संघ भवन रे आयोजित बिजु युव जनता दलर समावेश रे शामिल होई नवीन पटनायक परामर्श दे कहिसंती सुभद्रा योजना रो आरंभ करी मागणा बिजुली और पेंशन सबु कथारे बीजेपी मिछ कहूछि। 3 मास होई गलानी एबे आई मा गप छाड़ी काम करी देखाइबाकू बीजेपी को परामर्श दैछंती नवीन। विरोधी दल नेता कहिसंती राजनीति क्षमता पाई नुहे बरम समाज और देश और मानव समाजर सेवा करिवार एक माध्यम। किछि व्यक्ति सेमानको चिंताधारा को लदी देबाकू चाहुछंती किंतु गणतंत्र रे एहा ग्रहणीय नुहे। दल छाड़ुवा नेता को सुविधावादी कही कटाक्ष करिसेंती नवीन। सरकारी जोगाण व्यवस्था रे बड़ संस्कार पाई अंटा भिड़िसेंती मोहन सरकार। एही क्रम रे स्वच्छता पाई E-Kyc अपडेट करा जाउछि किंतु गरीबंक हक बाटमारणा करुवा अधिकारी को छड़ा जीवनी बोली स्पष्ट संदेश दिया जाइछि। सरकार कहिसंती 133 जोगाण ऑफिसर को ऊपर नजर रहिछि। चाउल बाटमारणा राशन कार्ड दुर्नीति को नहीं उठुछि पड़ुछि ओडिशा। भूत हिताधिकारी को नहीं एक्शन मोड को आसिछंती सरकार। स्वच्छता आनिबा को E-Kyc पाई भी निर्देश दिया जाइछि किंतु जे माने एभली दुर्नीति को प्रश्रय देइथिले गरीबक चाउल और राशन सामग्री को बाटमारणा करुथिले सेमानको निद हजाई कड़ा संदेश दैछंती नुआ सरकार। शताधिक दुर्नीतिग्रस्त अधिकारी को तालिका जारी करिसंती सरकार। घुंची घुंची जाउछि बिजुली संजोग टार्गेट। पूर्व 2024 सेप्टेम्बर सुधा राज्यर प्रति लोकंक घरे बिजुली पहुंचबा बोली शक्ति मंत्री विधानसभा रे सूचना दैथिले। आज पुणी थरे नुआ डेडलाइन दे मंत्री कहिसंती 2025 सुधा सबु राजस्व गाँव रे हेबो बिजुली संजोग। 2025 मसिया सुधा ओडिशार समस्त राजस्व गाँव रे पहुंचबो बिजुली। शक्ति मंत्री तथा उपमुख्यमंत्री कनक वर्धन सिंह देव आज विधानसभा रे एही नुआ डेडलाइन दैछंती। तेकोई विधायक फकीर नायक और घसीपुरा विधायक बद्री पात्र को प्रश्न रे लिखित उत्तर रे एही लक्ष्य धार्य दे सूचना दैछंती मंत्री। अपहंच अंचल रे केबे सुधा हेबो विद्युत संजोग। ओरेडा दायित्व रे थिबा जिला स्तरीय कमिटी काहेकि नियमित बसुनी ए संपर्क में मध्य प्रश्न पचारिथिले बिजुली विधायक। जवाब रे कनक वर्धन पूर्व सरकार को टार्गेट करथिले। 24 वर्ष आपण सरकार रे थिले आमे 3 मास हेबो आसिछु एनिकी नियमित कमिटी बैठक बसियो बोली केबी आश्वासन दैछंती। 50 टंका दियो सुभद्रा योजना पाई आवेदन कर टंका न देले करि परिबनी आवेदन। भुवनेश्वर खंडगिरी निकटस्थ एक जनसेवा केंद्र रे एमिति टंका आदाय करा जाउथवा अभियोग होईछि। केंद्र परिचालक टंका आदाय करुथवा महिला माने कहिसंती सुभद्रा योजनार आवेदन पाई स्थानीय अंचलर अनेक महिला जनसेवा केंद्र को आसीथिबा बेले महिला गठारु 50 रु 80 टंका निया जाउछि। महिला को एभली अभियोग रे सटीक उत्तर रखि पारुनांती जनसेवा केंद्रर परिचालक कान और जेरक्स बाबद को टंका नेउथवा स्वीकार करिसंती। मुख्यमंत्री को बड़ घोषणा निर्माण श्रमिक माने पूर्व पाउथवा सहायता राशि वृद्धि करिसंती राज्य सरकार। मुख्यमंत्री को घोषणा मुताबक पूर्व पंजीकृत कौनसी निर्माण श्रमिकों दुर्घटना रे मृत्यु हेले पूर्व सरकार समय 4 लाख टंका मिलुथुवा बेले मोहन सरकार एहाकु 6 लाख टंका को वृद्धि करिसंती। सेही भली स्वाभाविक मृत्यु हेले श्रमिकों परिवार को 2 लाख टंका मिलुथुवा बेले एबे एहाकु 3 लाख टंका को वृद्धि करा जायछि। ओडिसा रो किए जीव राज्यसभा ए नै दिल्ली रे हेबो निष्पत्ति। राज्य सभापति मनमोहन सामल को सहित राज्य बीजेपी रो कोर टीम दिल्ली गस्त करिसंती। बीजेपी केंद्रीय नेतांक सह करिबे आलोचना। राज्य बीजेपी संगठन को नहीं मध्य आलोचना हेबो। बीजेपी राज्य सभापति मनमोहन सामल दिल्ली गस्त करिसंती। मनमोहन को सहित राज्य बीजेपी संगठन साधारण संपादक मानस महांती सह प्रभारी लता उसेंडी मध्य दिल्ली गस्त करिसंती। मनमोहन को एक कोर टीम रे राज्य सदस्यता अभियान रो सह संयोजक अशोक मिश्र अछंती। मनमोहन को सहित राज्य बीजेपी कोर टीम दलर केंद्रीय नेतांक सह आलोचना करिवे। राज्यसभा सुजीत कुमार इस्तीफा दे बीजेपी रे जोग दैछंती। एपरि समय ओडिशा रू किए जिबे राज्यसभा को संख्या गणित बीजेपी सपक्ष रे थिबा बेले बीजेपी काहाकू राज्यसभा पठाइबो। दिल्ली रे बीजेपी केंद्रीय नेतांक सह टीम मनमोहन करि पारंती आलोचना। विधानसभा सम्मुख रे एकाठी हेले हजार हजार महिला 6 मासर बकिया दरमा पाइबा दाबी रे आंदोलन कोलाइछंती जीविका मिशन और मिशन शक्ति सदस्य। वर्ष वर्ष धरि काम करिबा परे पुनः निर्माण आଳରେ ସେମାନଙ୍କୁ ଛଟେଇ କରିବା ଓ ନ୍ୟାୟ ନ ଦେବାରୁ ରାଜଧାନୀ ରାସ୍ତାକୁ ଆସିଛନ୍ତି।
6 दफा दाबी रखिछंती। भारतीय श्रम सम्मेलन 45 और 46तम सुपारिश भित्तिरे वर्कर मान्यता दाबी करिछंती। जीविका मिशन और मिशन शक्ति समस्त स्कीम सदस्यों को स्थायी नियुक्ति पाई दाबी जोर धरिछि। लोयर पीएमजी आंदोलनकारी विधानसभा आड़क बढ़ुवा बेले पुलिस सेमानक अटकाइबाकू उद्यम करिछि। रेवेन्सा ना परिवर्तन को नहीं सारा राज्य में जारी रही वितर्क। एही समय ओडिशार इतिहास को नहीं मध्य तर्क वितर्क करा जाउछि। एहारि भितरे सोशल मीडिया रे निजर मत रखिछंती विरोधी दल नेता नवीन पट्टनायक। रेवेन्सा नाम परिवर्तन प्रसंग उठाई नथिले मध्य इतिहास को विकृत करिवा पई किछि लोक अपचेष्टा करुथिबा कहिछंती। नवीन कहिछंती महापुरुषों प्रति सम्मान कृतज्ञ रहिबा जातिर नैतिक दायित्व। महापुरुषों त्याग साधना और दूरदृष्टि द्वारा गढ़ी उठिथिबा उत्कर्ष अनुष्ठान जातिर अक्षय कीर्ति। ओडिया भाषा और साहित्यर उन्नति में व्यासकवि फकीर मोहन को अवदान रही। इतिहास को विकृत करने किछि लोक अपचेष्टा करुछंती। आगामी पीढ़ी पर यह की वार्ता देव बोली से प्रश्न करिछंती। नवीन को सोशल मीडिया पोस्टर जवाब रखिछि बीजेपी। विधायक जयनारायण मिश्र लिखिछंती ओडिया अस्मितार मर्म बुझिबा पई आपनको आहुरी गोटिए जन्म लागिबो। 25 वर्ष रे ओडिया अस्मिता को आपण जे अवस्था छाड़ी जाइछंती ओडिशार लोके ताकू बुझी ठिकाना जवाब दैछंती। विधानसभा शून्यकाल उठिला मालकानगिरी और कोरापुट रे वर्षा और बन्या क्षयक्षति प्रसंग। विरोधी दल उपमुख्य सचेतक प्रताप देव शून्यकाल एही प्रसंग उठाइथिबा बेले गृह रे एहार उत्तर रखिछंती मंत्री। विधायक प्रताप देव गृह रे प्रश्न करथिले जे दक्षिण ओडिशार मालकानगिरी और कोरापुट रायगड़ा रे वर्षा होई विशेष क्षयक्षति होईछि। मकाठारू आरंभ करी विभिन्न फसल क्षति होईछि। राज्यर एसआरसी कृषि और राजस्व विभाग कोन पदक्षेप नैछंती? जनसाधारण को क्षति सरकार अवगत अछंती कि 72 घंटा होई गला सरकार किछि कले नाही, विधिवत घोषणा भी कले नाही। तेणु लोकों को कौन साहाय्य दियाजिबो से नहीं मंत्री को उत्तर दाबी करथिले प्रताप देव। एहा परे गृहरे स्पष्टति रखी राजस्व विपर्यय परिचालना मंत्री कहिथिले जे 9 तारिख दिन पूर्व सूचना मिलिथिला। सूचना मुताबक प्रबल वर्षा हेबार थिला। कोरापुट और मालकानगिरी क्षति होईछि। कोरापुट क्षति कम, मालकानगिरी रे अधिक क्षति होईछि। तेबे तळिया ब्रिज पई रास्ता विच्छिन्न होई जाउछि। वर्तमान सेठारे 6टी ओड्राफ्ट टीम थिबा बेले 5टी अग्निशम और डीजी अग्निशम और डीजी होमगार्ड एवं तांको सहित एएससी एएसटी विभाग 2 अफिसर जाइथिले। सेमिकॉन 2024 सम्मेलन उद्घाटन कले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। उत्तर प्रदेश नोएडा रे अनुष्ठित 3 दिनिया एही सम्मेलन रे भारतर सेमिकंडक्टर रणनीति उपरे आलोचना हेबो। सेमिकंडक्टर उत्पादन रे भारत किपर विश्व हब पाल्टिबो से नै पूरा स्ट्रेटेजी प्रस्तुत करा जिवो। नोएडा रे इंडिया एक्सपो मार्ट रे सेमिकॉन सम्मेलन आसंता 13 तारिख जाय जानिबो। एही सम्मेलन रे विश्वर बड़ बड़ सेमिकंडक्टर उत्पादनकारी कंपनी माने जोग दैछंती। एथिरे सारा विश्वर 250 रु अधिक प्रदर्शक एवं 150 रु अधिक वक्ता जोग दैछंती। अंतर्जातीय गणमाध्यम रिपोर्ट मुताबक लार्सन एंड टर्बो कंपनी भारत में 2500 कोटी टंकारु अधिक टंका पुंजी विनियोग करिबो। मस्जिद को नहीं सिमला रे विक्षोभ। बेआईन मस्जिद निर्माण को विरोध करी हिमाचल प्रदेश रे जोरदार प्रतिवाद करा जायछि। हिंदू ग्रुप आज बंद डाकरा देबा सह विधानसभा घेराव करिसेंती। विक्षोभ बेले कोनोसी अप्रीतिकर परिस्थिति को एडाइबा पई व्यापक पुलिस फोर्स मुतयन करा जायछि। गंडगोल आशंका सिमला रे भारतीय न्याय संहितार सेक्शन 163 लागू करा जायछि। बिना अनुमति रे एका संगे 5 रु अधिक व्यक्ति एकाठी होई परिबे नाही बोली कहा जायछि। कोनोसी व्यक्ति बाड़ी लाठी छुरी अबा अन्य मरणांतक जिनिस संगे नहीं परिबे नाही। सिमलार जनगहली पूर्ण संजुनी रे 5 महला विशिष्ट बेआईन मस्जिद निर्माण होइतिबा हिंदू ग्रुप दाबी करी बंद डाकरा दैछंती। हजार हजार संख्या रे विक्षोभकारी शामिल हेबा परे परिस्थिति अणायत होई पड़छि। विक्षोभकारी को घोड़ाइबा को पुलिस लाठीमाड़ करने सहित पाणीमाड़ करिछि। प्रशांत महासागर में शक्ति देखाउछंती रुषिया और चीन सेना। मिलित समराभ्यास में उभय चीन रुषियार नौसेना और वायुसेना करुछंती जोरदार गर्जन। दक्षिण चीन सागर आरंभ कर प्रशांत महासागर पर्यंत एही दुई देश जोरदार करुछंती युद्धाभ्यास। सोवियत यूनियन भंग हेबा परे प्रथम थर एही दुई देश एते बड़ धरणर शक्ति प्रदर्शन करुछंती। आ एभली करी अमेरिका और नाटो देश को प्रमाणित कर देखैछंती सेमाने विश्वर बड़ बड़ शक्ति। एही समराभ्यास में दुई देशर व्यापक सेना शामिल होइछंती। एही विशाल समराभ्यास को ओसियन 2024 नाम दिया जायछि। रिपब्लिक पार्टी राष्ट्रपति प्रार्थी ट्रम्प डेमोक्रेटिक कमला हारिस मध्य बाकयुद्ध। एही वितर्क रे अनेक प्रसंग उठिछि। रूस यूक्रेन इस्राएल हमास युद्ध गर्भपात नियम अमेरिकार अर्थनीति एभली अनेक कथा उपरे उभय निजर मतामत रखिबा समय कथा कटाकटी मध्य देखिबा मिलिछि। कमला हारिस जुक्ति ट्रम्प देशर संविधान शेष करने को खोलाखोली भाव कहती। गर्भपात नियम रे महिला निज शरीर को नहीं कौन करेंगे यह ताको निजस्व अधिकार। ए बाबद ट्रम्प को परामर्शर आवश्यकता नहीं। ट्रम्प निज कार्यकाल में अर्थव्यवस्था को बर्बाद करछंती। मु सरकार को आसिले उन्नत अर्थनीतिर व्यवस्था करी। यूक्रेन पछरे सबुबेले रहिबा अमेरिका। इस्राएल हमास युद्ध को अणदेखा करिनाहंती बाइडेन। डोनाल्ड ट्रम्प को जुक्ति मु गर्भपात बयान पर सहमत नुहे। गर्भपात प्रतिबंधक कौन आवश्यकता नहीं। कमला जने मार्क्सवादी, पिता मध्य मार्क्सवादी। से आम देश को बर्बाद कर देइछंती।
जो बाइडेन और कमला हैरिस होउचंती अमेरिका इतिहास रे सबुठु खराब राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति। रूस यूक्रेन युद्ध को नहीं चिंतित अमेरिका राष्ट्रपति हेले मु 24 घंटा भीतर युद्ध बंद करबी। जदि हम वीडियोटी आपनको भलो लागिथिबो तेबे हम चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करबा को भूलिबेनी।